गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू एंड वेलकम बैक टू द सेकेंड लेसन लॉस स्प्रिंग रिटन बाय एनीस जंग. नाउ एनीस जंग वॉज बॉर्न इन राउरकेला एंड स्पेंट हर चाइल्डहुड एंड एडोलेसेंस इन हैदराबाद. शी रिसीव्ड हर एजुकेशन इन हैदराबाद एंड इन द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. हर पेरेंट्स वे बोथ राइटर्स. Anis Jung began her career as a writer in India. This lesson, The Lost Spring, is taken from her book, Lost Spring, Stories of Stolen Childhood. It is an excerpt from the following book. Here, she analyzes the grinding poverty and traditions which castigate these children into a life of exploitation. These children are denied the opportunity of schooling and forced into labor early in life. The plight of these children in the street is portrayed beautifully. Now, let's come to the lesson. What we find in the lesson here, this lesson is specially about those children whose childhood is spent not studying, not in schools, but on the streets and in garbage dumps. Okay, let's go to the story now. And this story has two parts. I'll be taking up the first part, that is, sometimes I find a rupee in the garbage. So this is the first part of the story and we'll take it up now. And the next part, I'll take it in my next session. Why do you do this? I ask Sahib, whom I encounter every morning, scrounging for gold in the garbage dumps of my neighborhood. Sahib left his home long ago, set amidst the green fields of Dhaka. His home is not even a distant memory. There were many storms that swept away their fields and homes. His mother tells him, that's why they left, looking for gold in the big city where he now lives. So what happens here? Anis Jung asks a small boy, the hero of the story is a small boy whose name is Sahib, a little boy you can say, whose name is Sahib. And whenever she goes out in the morning, what she finds? She finds Sahib and always in the garbage dumps in her area and in the neighborhood. And she finds wo udhar kuch na kuch dhoond raha hota hai us garbage dump ke andar. Then wo usko pata chalta hai, Anis Jung ko, the author, she comes to know that Sahib ne apna ghar bahut pehle hi leave kar diya tha. एंड उसका घर, उसकी मम्मी ने उसको बताया था कि उसका घर बांग्लादेश के जो ढाका कैपिटल है उसमें उनका घर हुआ करता था. और उस घर, उसके वहाँ पर बहुत ही ग्रीन फील्ड्स, ब्यूटीफुल ग्रीन फील्ड्स हुए करते थे और वो लोग अच्छा एक लाइफ वहाँ पर लीड कर रहे थे. पर अब क्या हुआ, अचानक से वहाँ पर एक स्टॉर्म आ गया, आंधी तूफान आ गए और उसकी वजह से उनके घर और फील्ड्स दोनों बर्बाद हो गए. और उसकी वजह से दे हैड टू लीव बांग्लादेश बिकॉज देयर वॉज नो फूड ओवर देयर एंड दे केम टू दिल्ली over here and now they are looking for gold in the big city. Gold mane kya, yahan par just for garbage, for rag pickers, for those people who pick up rags aur jo garbage dumps mein jo kaam karte hain wahan par unko koi bhi cheez jo value ki mile wo unke liye gold jaisa hi hai. Now if you look in that in this paragraph you find a word, scrounging for gold. Scrounging for gold means what? It means that they are looking for something of value inside it. Sometimes they find a 1 rupee coin over there. If they are very lucky, they find some like 10 rupee note also over there. And sometimes they find things of value which we consider as garbage and throw it away. And these children and their fathers and mothers and all of them in that place over there, they all are always looking in this garbage dumps. ये पूरी कहानी सीमा पूरी एक एरिया है जहाँ पर बांग्लादेशीज आके रहने लगे हैं. और क्योंकि उनके बांग्लादेश में उनके फील्ड सब डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, दैट्स वाई
वो लोग यहाँ आके रहने लगे हैं और सीमापुरी उनके लिए एक घर बन गई है, एक टाउन ही बस गया है वहाँ पर। और सारा जो गार्बेज है सारे एरियाज़ का वो सीमापुरी में डंप किया जाता है, और ना वहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम है, ना वहाँ पर सीवेज सिस्टम है। देर नो सिस्टम्स, इज नो ड्रिंकिंग वाटर ऑल्सो, बट स्टिल सम हाउ दे आर लिविंग देयर फ्रॉम नंबर ऑफ ईयर्स। नाउ आई हैव नथिंग एल्स टू डू, ही मटर्स लुकिंग अवे, गो टू स्कूल, आई से ग्लिबली, रियलाइजिंग इमिडिएटली हाउ हॉलो द एडवाइस मस्ट साउंड। देर इज नो स्कूल इन माई नेबरहुड, वेन दे बिल्ड वन आई विल गो, If I start a school, will you come? I ask, half joking. Yes, he says, smiling broadly. A few days later, I see him running up to me. Is your school ready? So what happens here now? She, when Anis Jung asks him, तू पूरे दिन ये garbage dump में क्यों रहता है? तो वो बोलता है कि मुझे, मेरे पास और कोई काम ही नहीं है, आई डोंट हैव एनीथिंग एल्स टू डू। एंड उसको अच्छा नहीं लगता ये क्वेश्चन जब पूछती है। ही लुक्स अवे, लुक्स अवे मीन्स वो दूसरी तरफ देखने लगता है, क्योंकि उसको ये काम एक्चुअली पसंद नहीं है, पर इट्स नेसेसिटी कि उसको ये काम करना पड़ रहा है। देन द ऑथर को पता है कि ये लोग इतने पुअर हैं, तो भी वो उसको पूछती है कि तू स्कूल जा। तो जैसे ही वो उसको पूछती है, उसको समझ में आ जाता है कि ये वर्ड्स और ये जो एडवाइस मैं उसको दे रही हूँ उसका कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर इस एरिया में स्कूल बनाएगा कौन और कैसे, यहाँ पर स्कूल बनने का कोई चांस ही नहीं है। तो साहब उसको बोलता है कि जब भी यहाँ पर स्कूल बनेगा मैं ज़रूर उसमें, उस स्कूल में जाकर पढ़ने ज़रूर जाऊँगा। तो ऑथर उसको जोक, एक जोक की तरह पूछती है, अगर मैं स्कूल बनाऊँगी क्या तू वहाँ आएगा पढ़ने के लिए? देन साहेब सेज, यस ज़रूर, मैं ज़रूर आऊँगा वहाँ पर। और जैसे ही उसने वो चीज़ बोलती है तो उसको पता चलता है कि जो भी मैंने बोला है उस बात की कोई मीनिंग ही नहीं है, क्योंकि मैं उसको ना कभी स्कूल बनाऊँगी ना वो कभी वहाँ पर आएगा। तो भी जस्ट फॉर सेक ऑफ आस्किंग शी आस्क्स हिम। और थोड़े दिन के बाद वो क्या देखती है कि साहेब वहाँ उसकी तरफ दौड़ कर आ रहा है, और वो उसको क्या पूछता है, क्या आपका स्कूल रेडी है? और जैसे ही वो ये क्वेश्चन पूछता है, द ऑथर डज नॉट नो व्हाट टू डू। नाउ इट टेक्स लॉन्गर टू बिल्ड अ स्कूल, आई से एम्बैरस्ड एट हैविंग मेड अ प्रॉमिस दैट वॉज नॉट मेंट, बट प्रॉमिसेस लाइक माइन अबाउंड इन एवरी कॉर्नर ऑफ हिज ब्लीक वर्ल्ड। सो क्या होता है, जैसे ही वो उसको पूछता है कि आपने स्कूल बनाया, तो उसको अपने ऊपर भी एक तरह का वो घबरा जाती है उस सेंटेंस से, और उसको पता चलता है कि मैं उसके लिए कभी स्कूल नहीं बनाने वाली थी, क्यों मैंने उसको इस तरह का प्रॉमिस किया। अब सी द वर्ड्स ओवर देयर, अ प्रॉमिस दैट वाज नॉट मेंट, उसने प्रॉमिस तो कर दिया पर उसको पता था कि वो प्रॉमिस कभी पूरी नहीं होने वाली, और उसने सोचा कि ऐसे गरीब बच्चों को और गरीब लोगों को बहुत सारे लोग उनको अलग अलग तरह के प्रॉमिसेस देते हैं। यू कैन सी पॉलिटिशियंस ऑल्सो, व्हेन दे वांट द वोट्स दे गिव द, दे प्रॉमिस दिस पीपल, आई विल मेक दिस, आई विल मेक दैट, मैं नल में पानी लाऊंगा एंड दिस, एंड देन एट लास्ट दे ऑल जस्ट लिसन टू ऑल ऑफ देम एंड दे फील हैप्पी फॉर द मोमेंट, पर उनका वर्ल्ड एकदम ब्लीक है। ब्लीक मीन्स वॉट ओवर हेयर, द वर्ल्ड आर डल एंड चीयरलेस, दे हैव नथिंग टू डू ओवर देयर, देयर ऑल द वर्ल्ड इज कम्प्लीटली फिल्ड अप ओनली इन द गार्बेज डम्स एंड इन ऑन द रोड्स दे जस्ट रोम अबाउट द चिल्ड्रन, दे हैव नथिंग टू डू, सो द वर्ल्ड आर रियली and dull and cheerless, not like all of us. All of you all are getting good education, you have proper classrooms, you have the chance to study and go higher up in life, but in bachchon ka kya hai, there's nothing to look forward to, same old story every day, get up, go to the garbage dumps, find, agar kuch mil gaya to us din khana milega, agar nahi mila then only God can help them. Now next, after months of knowing him, I ask him his name, Sahib A. Alam, he announces. He does not know what it means. If he knew its meaning, Lord of the Universe, he would have a hard time believing it. Unaware of what his name represents, he roams the streets with his friends, an army of barefoot boys who appear like the morning birds and disappear at noon. Over the months, I have come to recognize each of them. So what happens here? जब the author, she know, अब बहुत months हो गए उसको, सब वहाँ जितने भी boys हैं और girls हैं और जो garbage dump में जो लोग काम करें उन सबको वो अच्छी खासे अब जानने लगी है।
अब वो साहेब आलम को उसको पूछती है साहेब को कि तुम्हारा नाम क्या है, तो वो बड़ी शान से बोलता है साहेब आलम। साहेब आलम का मीनिंग क्या है, एक्चुअली द रियल मीनिंग ऑफ द नेम इज़ लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स। अब लड़का कहाँ पर है, डम्प्स में है, गार्बेज डम्प्स में है, रैग पिकर है, एंड नाम क्या है, साहेब आलम। तो हिज नेम इज़ रियली कॉन्ट्रास्टिंग, इट्स एन आयरनी हिज नेम विद द जो सीन है अराउंड। तो वो सोचती है अपने मन में, क्योंकि शी इज़ अ राइटर, शी नोज द मीनिंग एंड ऑफ ऑल दीज थिंग्स। सो शी थिंक्स, वो सोचती है अपने मन में कि अगर इस लड़के को पता चलेगा कि इसका नाम और जो वो काम कर रहा है वो दोनों का मिसमैच अगर उसको पता चलेगा तो उसको कैसा लगेगा। और धीरे धीरे उसको वो देखती है कि बहुत सारे बच्चे वहाँ पर बेयर फुट बॉयज़, बेयर फुट बॉयज़ माने जिसके पैरों में चप्पल जूते कुछ भी नहीं होते। यूजुअली वी सी इफ़ यू लुक आउटसाइड योर हाउस और इफ़ यू गो टू सम एरियाज़ वेयर देर आर स्लम्स ओवर देयर एंड यू कैन सी द चिल्ड्रन देयर, दे आर वेयरिंग लाइक टॉर्न क्लोथ्स एंड ऑल दैट एंड दे हैव नो शूज़ ऑन देयर लेग्स और नो स्लिपर्स। अगर उनके स्लिपर्स है भी तो वो मिसमैच्ड स्लिपर्स होंगे, एंड उन लोगों को एक्चुअली स्लिपर्स से कोई मतलब ही नहीं है। अगर मिल जाए तो पहन लेना है, अगर ना मिले तो वो लोग दे आर हैप्पी विद बेयर फुट ओनली। तो धीरे धीरे ऑथर ने जितने भी वहाँ पर जो वॉन्डरर्स हैं, जो भटकते हुए लड़के हैं, उन सबको वो पहचानने लगी है। नाउ शी आस्क्स हिम अ क्वेश्चन, वाई आरंट यू वेयरिंग चप्पल्स? आई आस्क वन, माई मदर डिड नॉट ब्रिंग देम डाउन फ्रॉम द शेल्फ, ही आंसर सिंपली। तो क्या होता है वहाँ पर, इट्स नाउ दिस इज लिटिल बिट फनी, शी आस्क्स हिम, अरे तो चप्पल क्यों नहीं पहने? एक जो बच्चा होता है वहाँ पर उसको पूछती है चप्पल क्यों नहीं पहने हैं, तो वो बोलता है कि मेरे घर में एक जूते का शेल्फ है, उसमें से मेरी मम्मी ने चप्पल नीचे उतार के रखी नहीं, इसलिए मैंने नहीं पहनी। तो वो सिर्फ उसको एक मजाक की है वो वाली बात, उन बच्चों को जूते है ही नहीं तो शेल्फ कहाँ से आएगा। सो इट्स जस्ट अ फन लाइक अ जोक, द चाइल्ड स्पीक्स टू दी ऑथर। सो एक और एक बच्चा क्या बोलता है, इवन इफ शी डिड ही विल थ्रो देम ऑफ, एड्स अनदर, हु इज़ वेयरिंग शूज़ दैट डू नॉट मैच, व्हेन आई कमेंट ऑन इट ही शफल्स हिज फीट एंड सेज नथिंग, आई वॉन्ट शूज़, सेज अ थर्ड बॉय हु हैज़ नेवर ओन्ड अ पेयर ऑल इज लाइफ, ट्रैवलिंग अक्रॉस द कंट्री आई हैव सीन चिल्ड्रन वॉकिंग बेयर फुट इन सिटीज ऑन विलेज रोड्स, इट इज़ नॉट लैक ऑफ मनी बट अ ट्रेडिशन टू स्टे बेयर फुट इज़ वन एक्सप्लेनेशन, आई वंडर इफ दिस इज ओनली एन एक्सक्यूज टू एक्सप्लेन अवे अ परपेचुअल स्टेट ऑफ पॉवर्टी। तो क्या होता है वहाँ पर, अब उसको कुछ ना कुछ तो बात करनी है बच्चों से, और वॉट शी कैन आस्क देम, शी कांट आस्क देम अबाउट स्कूल, क्योंकि वो स्कूल नहीं जाते, खाने पीने के लिए उनके पास कुछ ज़्यादा है नहीं। तो शी जस्ट, जो उसके मन में तब आता है तभी वो चीज़ें वो बच्चों से बातों बातों में पूछ लेती है। तो एक बच्चा क्या बोलता है, एक तो पहले तो एक लड़के ने बोल दिया कि मेरी मम्मी शेल्फ से नीचे, वो जो भी स्टैंड था शूज़ स्टैंड से, उसने मेरे चप्पल नीचे नहीं रखी इसलिए मैंने पहनी नहीं। तो दूसरा लड़का बोलता है कि अगर वो उसके पास चप्पल होगी तो भी वो उसको नहीं पहनेगा, क्योंकि उसको लाइक कंफर्टेबल वो है ही नहीं, वो दे आर ऑल कंफर्टेबल बेयर फुट ओनली, उनको वो शूज़ और स्लिपर्स उन लोग के लिए एक अजीब सी बात उनको लगती है, बिकॉज दे नेवर हैड देम ऑल द लाइफ। ओके, सो एक थर्ड बॉय बोलता है कि मुझे शूज़ चाहिए, मुझे कभी शूज़ मेरे पास थे ही नहीं। और वो सोचते हैं कि एनस जंग उनके लिए कुछ ना कुछ करेगी, वो उनके लिए कुछ ना कुछ शूज़ या ऐसा कुछ लाएगी। तो दे जो भी उनको मांगना है वो उनसे मांगने की कोशिश करते हैं। और फिर द ऑथर सेज, जब मैं कंट्री के अक्रॉस जब मैं ऐसे ही ट्रैवल करती हूँ तब मैं क्या देखती हूँ, वहाँ पर बहुत सारे बच्चे बेयर फुट ही चल रहे होते हैं। कि बेयर फुट एक, देखो हम लोग के पास बहुत सारे जूते हैं जिसमें ख़राब हो जाते हैं, होल्स हो जाते हैं, हम उसको फेंक देते हैं। सो व्हाट हैपन्स, एंड इफ़ यू हैव समबडी टू गिव, यू गिव देम, सो दे आर हैप्पी, दे वेयर दोज टॉर्न और ओल्ड शूज़ ऑल्सो, दे आर हैप्पी टू वेयर दोज शूज़ ऑल्सो। पर यहाँ पर ये बात नहीं है कि उनके पास शूज़ नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग, मैनी देर सो मेनी स्टूडेंट्स, सो मेनी पीपल हु थ्रो अवे ब्रोकन शूज़, टॉर्न शूज़ एंड दे बाय न्यू वंस। तो शूज़ की कमी नहीं है, पर एक्चुअली क्या है, यहाँ पर एक ट्रेडिशन ही बन गया है कि बेयर फुट ही, नंगे पैर जिसको कहते हैं, बेयर फुट ही सबको यहाँ वहाँ घूमना है। तो वो सोचती है कि क्या
ये सेंटेंस बोलकर वो अपनी पॉवर्टी को छुपाना चाहते हैं, अपनी जो पुअर स्टेट है उसको वो छुपाना चाहते हैं, ऐसा वो अपने मन में सोचती है। नाउ आई रिमेम्बर अ स्टोरी, अ मैन फ्रॉम उडुपी वंस टोल्ड मी, एज अ यंग बॉय ही वुड गो टू स्कूल पास्ट एन ओल्ड टेम्पल वेयर हिज फादर वॉज अ प्रीस्ट। ही वुड स्टॉप ब्रीफली एट द टेम्पल एंड प्रे फॉर अ पेयर ऑफ शूज। 30 years later, I visited his town and the temple, which was now drowned in an air of desolation. In the backyard, there lived the new priest. There were red and white plastic chairs. A young boy dressed in a grey uniform, wearing socks and shoes, arrived panting and threw his school bag on a folding bed. Looking at the boy, I remember the prayer another boy had made to the goddess when he had finally got a pair of shoes. Let me never lose them. The goddess had granted his prayer. Young boys, like the son of the priest, now wore shoes. But many others, like the rag pickers in my neighborhood, remain shoeless. तो व्हाट नाउ व्हाट हैपेंस हियर, जो ऑथर थी वो हैदराबाद में, शी वाज इन हैदराबाद फॉर अ लॉन्ग टाइम, और एक बार वो उडुपी गई थी और वहाँ पर उसको वो हमेशा छोटे बच्चों से, रैग पिकर्स से, कभी कभी कुछ ना कुछ तो उनसे वो एक व्हाट टू से एक रैपो बनाना चाहती है। तो उसने, उसको याद है वहाँ पर एक छोटा सा बच्चा हुआ करता था और वो रोज़ अपने स्कूल जाता, और जब वो स्कूल जाता तो एक ओल्ड टेम्पल रास्ते में पड़ता। तो उस टेम्पल में उसके फादर, वो छोटा बच्चे के फादर वहाँ पर पुजारी, वो प्रीस्ट थे। तो वो हमेशा वो टेम्पल के बाहर ऐसे वेट करता और टेम्पल की जो गॉडेस थी उनको प्रे करता कि प्लीज़ मुझे एक पैर ऑफ शूज़ दे दो, और वो आगे बढ़ जाता। देखो बहुत सारे शूज़ ऑलरेडी टेंपल के बाहर पड़े रहते थे, पर वो बॉय इतना अच्छा था, वो कभी उसने उस शूज़ को लिए नहीं, वो सिर्फ भगवान से बोलता कि मुझे शूज़ दे दो। सो दैट शोज़ द इनोसेंस ऑफ दिस चिल्ड्रन, द रैग पिकर्स, ना वो इनोसेंट कितने हैं। अब 30 years के बाद जब द ऑथर फिर से वही टाउन में गई और वही टेम्पल के आजू बाजू वो गई, तब उसने देखा वो टेम्पल अब तो बहुत ही डेसोलेट हो गया था, बहुत ही कोई वहाँ आ ही नहीं रहा था, एकदम खाली जगह हो गई थी। डेसोलेशन मीन्स प्लेसेस पीपल डोंट विजिट, ओके, कम लोग विजिट करते हैं, वो डेसोलेशन द मीनिंग ऑफ दैट वर्ड इज़ ओवर हियर। सो उसने देखा उस टेम्पल के जो बैकयार्ड है वहाँ पर, बैकयार्ड मैंने जो घर के पीछे जो जगह होती है उसको बैकयार्ड कहते हैं, तो ऐसे ही वहाँ पर उस बैकयार्ड में उसने क्या देखा, वहाँ पर अब नए प्रीस्ट, एक नए पुजारी आ चुके थे और वहाँ पर रेड और वाइट प्लास्टिक चेयर्स वहाँ पर रखी हुई थी उस बैकयार्ड में, और वहाँ पर एक फोल्डिंग बेड भी थी। जब वो वहाँ बैठी थी और कुछ ना कुछ जो बातें कर रही थी उन सब लोगों से, तो उसने देखा एक छोटा सा लड़का, अ लिटिल बॉय, वो यूनिफॉर्म पहने था ग्रे कलर की, शूज़ और सॉक्स दोनों पहने हुए था, और वो एक बड़ा सा बैग लेके हाँफता हुआ, पैंटिंग मीन्स वो बहुत ही हाँफता हुआ आया, और उसने अपना बैग वो फोल्डिंग बेड पर फेंक दिया। और जब उस ऑथर ने उस लड़के को देखा तो उसको वही प्रेयर याद आ गया जो बहुत पहले, 30 साल पहले एक छोटे लड़के ने जो वहाँ टेम्पल की गॉडेस थी उसको किया था, और एट लास्ट उसको शायद वो पेयर ऑफ शूज़ मिल चुके थे। और जब उसको वो शूज़ मिल चुके थे उस लड़के को 30 साल पहले, तो उसने भगवान से ये प्रार्थना करी थी कि लेट मी नेवर लूज़ देम, उसने सोचा था कि मैं कभी भी शूज़ को खोना नहीं चाहता, और वो गॉडेस ने उसको प्रेयर ग्रांट कर दी थी। तो अब उसने देखा, अब उसने क्या चेंज देखा 30 साल पहले और 30 साल के बाद, अब उसने देखा कि बहुत सारे लोग, अब बहुत सारे बच्चे वहाँ पर शूज़ पहने हुए थे, और बहुत सारे जो अच्छे घर के थे वो सब तो शूज़ पहने ही थे, पर जो रैग पिकर्स थे अभी तक वो लोग शूज़ थे ही नहीं उनके, वो दे वेर ऑल रिमेनिंग शूलेस इट्सेल्फ। माय एक्वेंटेंस विद द बेयरफुट रैग पिकर्स लीड्स मी टू सीमापुरी, a place on the periphery of Delhi, yet miles away from it metaphorically. Those who live here are squatters who came from Bangladesh back in 1971. Saheb's family is among them.
Simhapuri was then a wilderness. It still is, but it is no longer empty. In structures of mud, with roofs of tin and tarpaulin, devoid of sewage, drainage, or running water, live 10,000 rag pickers. They have lived here for more than 30 years, without an identity, without permits, but with ration cards that get their names on voters' lists and enable them to buy grain. Food is more important for survival than an identity. If, at the end of the day, we can feed our families and go to bed without an aching stomach, we would rather live here than in the fields that give us no grain. Say a group of women in tattered saris, when I ask them why they left the beautiful land of green fields and rivers, wherever they find food, they pitch their tents that become transit homes. Children grow up in them, becoming partners in survival, and survival in Simhapuri means rag picking. Through the years, it has acquired the proportions of a fine art. Garbage to them is gold. It is their daily bread, a roof over their heads, even if it is a leaking roof. But for a child, it is even more. So now, वो क्या वो जो author है वो क्या कहती है उसकी जो मुलाकात थी barefoot rag picker से. Barefoot माने shoeless, जिसके चप्पल ना हो, shoes ना हो, ऐसे लोगों से. तो उसको याद आता है कि वो ये सब बहुत सारे बच्चे उसको Simhapuri एक एरिया है, as I explained in the beginning. इट इज़ ऑन द पेरीफरी, पेरीफरी ऑफ दिल्ली माने वो बाहर है, दिल्ली के एकदम आउटस्कर्ट एरियाज़ में Simhapuri है, और वो बहुत दूर है एक्चुअली दिल्ली से. और वहाँ पर बहुत सारे लोग जो बांग्लादेश से रेफ्यूजीज़ जो हैं, यू कैन से, जो बांग्लादेश को उनको लीव करना पड़ा बिकॉज ऑफ द स्टॉर्म्स एंड प्रॉब्लम्स इन देयर विलेज, दे हैव कम हियर इन 1971, लॉन्ग लॉन्ग बैक दे हैव कम ओवर हियर. और वो लोग अब कभी वापस नहीं जाना चाहते, क्योंकि वहाँ पर उनको कोई भी फील्ड्स नहीं है तो ग्रेन नहीं है, ग्रेन नहीं है तो फूड नहीं है. तो नेचुरली वी कैन लिव विद एवरीथिंग, बट वी कैन नॉट लिव विद फूड. अगर हमारे पास चप्पल नहीं तो हम जिंदा रह सकते हैं. इफ़ वी डोंट हैव प्रॉपर क्लोथ्स वी कैन रिमेन अलाइव. इफ़ वी डोंट हैव अ प्रॉपर हाउस वी कैन रिमेन अलाइव. बट एवरी वन नीड्स फूड एंड वाटर. तो इसके बिना तो इट्स डिफ़िकल्ट कि हम लोग जिंदा रह सके. ओके, सो शी सेज जब 1971 में जब ये सब बांग्लादेशीज यहाँ पर आए थे, तब Simhapuri एकदम विल्डनेस में एकदम एक फॉरेस्ट की तरह था, एक वाइल्ड एरिया था. नोबडी वॉज लिविंग ओवर देयर. वहाँ पर लिव करने के लिए, हम लोग को कहीं भी लिव करने के लिए तो हमें कुछ ना कुछ चाहिए, पानी चाहिए, ड्रेनेज सिस्टम चाहिए, कुछ ना कुछ तो चाहिए, क्योंकि ये तो सिर्फ एक गार्बेज डंप था ये एरिया. तो भी बांग्लादेशी सब लोग यहाँ पर ही उन्होंने अपना जैसे तैसे घर बना लिया. टापोलिन, टिन और मड से उन्होंने अपने घर बना लिए, और वहीं पर जो भी उनको जैसे भी वो वहीं पर अब रहने लगे. और अब वो देखती है वहाँ पर 10,000 रैग पिकर्स. ना वहाँ पर ड्रेनेज है, ना वहाँ पर कोई गटर सिस्टम है. जो भी है वो उसी जैसा भी एरिया है उसमें ही वो लोग सर्वाइव कर रहे हैं. और 10,000 रैग पिकर्स यहाँ पर है. वहाँ पर रनिंग वाटर भी नहीं है, तो वाटर का भी कितना प्रॉब्लम होता होगा. वो लोग कैसे कैसे वो वाटर लाते होंगे, ओनली दे नो. एंड अब वो लोग यहाँ पर सालों से ना, अब देखो हम लोग सब लोग का एक आधार कार्ड बन गया आजकल. सो हम सब लोग की एक आइडेंटिटी हो गई है. दे कैन, यू कैन बाय जस्ट बाय योर फिंगरप्रिंट दे कैन नो फ्रॉम वेयर यू आर एंड व्हाट्स योर एड्रेस एंड एवरीथिंग कैन बी नोन अबाउट अ पर्सन नाउडेज. एंड उस टाइम पर जब जो पॉलिटिशियंस थे उनको तो वोट से मतलब है, कोई जी रहा है, मर रहा है, क्या हो रहा है. अब तो बहुत सारा चेंज आ गया है in India, and we have really, the political system has changed quite a lot and quite good it has become. But tab 1971 mein what happened ki jo bhi yahan par jo votes chahiye the logon ko, jo yahan par elections mein jinko jeetna tha unko to votes se matlab tha. Votes ke liye unko ration cards provide kiye gaye. Jo bhi Simhapuri area mein the unko ration cards diye gaye. Ration cards dene ka matlab kya hai, unka naam वोटिंग लिस्ट में रजिस्टर हो जाएगा. और जब भी वोट्स का टाइम आएगा, तो वोट देने का टाइम आएगा, इलेक्शन का टाइम आएगा, तो वो लोग सब लोग को ज़बरदस्ती के वोट
वो लोग ले लेते थे उनसे कुछ ना कुछ उस टाइम पर उनको देकर। पर एक फ़ायदा हुआ रेशन कार्ड से उन लोग को, रेशन कार्ड से उनको ग्रेन्स और शुगर और वॉट एवर इज़ अवेलेबल इन द रेशन शॉप वो उन लोग को एकदम कम रेट्स में, कम दामों में, यू नो रेशन का रेशन शॉप्स आर यूजली दोज शॉप्स विच गिव आउट रेशन टू पीपल एट लो प्राइजेस बिकॉज दे आर जो भी नॉर्मल प्राइस जो मार्केट में उससे वहाँ पर कम प्राइस में आपको चीज़ें मिल जाती है विच कैन फीड योर फैमिली फॉर एटलीस्ट वन मंथ। तो इतनी उनको चीज़ें मिल जाती कि उनको खाना पीने का कोई प्रॉब्लम नहीं होता और वो उसको खा सकते थे। शी सेज ओवर हियर कि सबसे इम्पॉर्टेंट हमारे लिए क्या है, फूड इम्पॉर्टेंट है, हमारे आइडेंटिटी हम कौन हैं वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, खाना मिलना करेक्ट टाइम पर वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। वो कहती है अगर एंड ऑफ द डे रात को जब सब बच्चे और सब लोग सो जाएं तब उनके पेट के अंदर खाना ज़रूर होना चाहिए, अगर उनके पेट में खाना नहीं है और बिना खाना का अगर कोई सो जाए तो उसकी हालत बहुत ही बुरी होती है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि उनको रेशन कार्ड्स मिल गए और उसकी वजह से वो लोग को एटलीस्ट एक खाना खाने का एक जो प्रॉब्लम था वो उनका सॉल्व हो गया। और अब बहुत सारी वहाँ पर लेडीज़ भी है, यू कैन सी इन द पिक्चर देयर देयर आर लेडीज़ स्मॉल चिल्ड्रन एंड दे आर लिटिल बॉयज़ लिटिल गर्ल्स ऑल ऑफ देम ओवर देयर इन दैट गार्बेज डंप सर्चिंग फॉर समथिंग और द अदर। जिसको जो मिल गया उसके लिए वो लकी है, वो उनके लिए लकी डे है। तो वहाँ पर जितने भी लेडीज़ हैं उनके सारी साड़ी जो साड़ीज़ उन्होंने पहनी हुई है दे आर ऑल टॉर्न एंड टैटर्ड, बहुत पुरानी और फटी हुई साड़ियाँ उनके पास है। और व्हेन द ऑथर सीज़ दोज पीपल व्हेन शी सॉ देम व्हाट व्हेन शी आस्क्ड देम व्हाई यू केम ओवर हियर, तो उसने बोला हम लोग तो यहाँ पर खाने की तलाश में आए हैं क्योंकि हमारी फील्ड सारी डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं एंड वी डोंट हैव एनीथिंग एल्स इन लेफ्ट इन बांग्लादेश, तो हमें कहीं ना कहीं जाना पड़ेगा। एंड ऑथर सोचती है कि बांग्लादेश कितना ब्यूटीफुल प्लेस है, इट्स अ लैंड ऑफ ग्रीन फील्ड्स एंड रिवर्स, इतनी अच्छी जगह है, वहाँ पर ग्रीन फील्ड्स हैं, रिवर्स हैं और सुंदर जगह हैं। बट शी अंडरस्टैंड्स कि ओके वहाँ पर अब कोई कुछ बचा नहीं है इसलिए वो लोग यहाँ पर आ गए। नाउ शी सेज जहाँ भी उनको खाना मिलता है वहीं पर वो लोग अपना टेंट बना लेते हैं। टेंट्स माने वो अपना एक मेकशिफ्ट होम जो कह सकते हैं, एक जैसे तैसे एक घर बना लेते हैं। और वो घर ऐसा होता है कि जहाँ खाना मिले वो लोग अपने अपने जो रूफ से वो टापोलिन है वो टिन है वो सब निकाल लेंगे और दूसरी जगह जाकर फिर से वो सब यूज़ करके नया घर बना लेंगे। सो ट्रांसिट होम्स, ट्रांसिट होम्स एक जगह से दूसरी जगह इसको ले जाया जा सके, इस तरह का वो घर है। और वो बच्चे जहाँ उनके साथ जो बच्चे हैं वो भी इसी मेथड सर्वाइवल मेथड से वो लोग यही सीख रहे हैं और वही कैसे सर्वाइव करना है, हाउ टू रिमेन अलाइव, दैट इज़ द मेन थिंग ओवर हियर। उनके लिए गार्बेज गोल्ड की तरह, शी इज़ कंपेयरिंग गार्बेज टू गोल्ड क्योंकि उनके पास और कुछ है ही नहीं, उनके पास मनी नहीं है कुछ नहीं, उनके लिए वो गार्बेज ही एक उनका जो डेली ब्रेड जो कहते हैं जो रोटी है वही है एंड दैट इज़ लाइक गोल्ड टू देम। और कभी कभी उस गार्बेज में से उनको बहुत अच्छी चीज़ें मिल जाती है जो वो कबाड़ी वाला पस्ती वाला को बेचकर काफ़ी सारे पैसे कमा लेते हैं। आई समटाइम्स फाइंड अ रुपी इवन अ 10 रुपी नोट, साहेब सेज हिज आईज लाइटिंग अप, व्हेन यू कैन फाइंड अ सिल्वर कॉइन इन अ हीप ऑफ गार्बेज यू डोंट स्टॉप स्क्राउंजिंग फॉर देयर इज होप ऑफ फाइंडिंग मोर। इट सीम्स दैट फॉर चिल्ड्रन गार्बेज हैज़ अ डिफरेंट मीनिंग from what it means to their parents, for the children it's wrapped in wonder, for the elders it's a means of survival. तो कब साहब कहता है कि कभी कभी मुझे वहाँ पर 1 रुपया का कॉइन मिल जाता है गार्बेज के अंदर, कभी कभी उनको 10 रुपये का नोट भी मिल जाता है। वो बच्चों के लिए तो वो गार्बेज एकदम एक वंडरफुल जगह है क्योंकि उनको वहाँ से बहुत सारी चीज़ें मिलती है। और जो पेरेंट्स हैं उनके लिए तो क्या है, उस गार्बेज से जो भी मिलेगा उसको बेच कर जो पैसा मिलेगा उसी से वो लोग अपना सर्वाइवल करेंगे। तो गार्बेज हैज़ टू मीनिंग्स हियर, फॉर चिल्ड्रन के लिए तो क्या है, एक फ़न है, एक एक्टिविटी है, उनको उस गार्बेज में से चीज़ें मिलना उनको एक बहुत एक मज़ेदार चीज़ है। Whereas for the elders जो अभी already जो रोज़ यही काम कर रहे हैं उनके लिए just a means of survival, उनको मालूम है कि ये garbage होगा तो ही हम लोग इसके अंदर से कुछ ढूंढ पाएंगे और कुछ ढूंढेंगे तो ही हमको वो survival के लिए important रहेगा। One winter morning I see Saheb standing by the fenced gate of the neighborhood club watching two young men dressed in white playing tennis.
I like the game, he hums, content to watch it, standing behind the fence. I go inside when no one is around, he admits. The gatekeeper lets me use the swing. Sahib too is wearing tennis shorts that look strange over his discolored shirt and shorts. Someone gave them to me, he says, in the matter of an explanation. The fact that they are discarded shoes of some rich boy who perhaps refused to wear them because of a hole in one of them does not bother him. For one who has walked barefoot, even shoes with a hole is a dream come true. But the game he is watching so intently is out of his reach. अब वो क्या देखती है, साहब वहाँ क्या कर रहा है? साहब एक गेट के पास खड़ा हुआ है, वो गेट पर पूरी फेंसिंग करी गई है और अंदर गेट एक क्लब है एक्चुअली, ये यहाँ पर लोग टेनिस खेलने आते हैं. सो देर आर टू मैन ओवर देयर, दे आर वेयरिंग वाइट टी शर्ट्स एंड क्लोथ्स लाइक दैट एंड दे आर प्लेइंग द गेम. और जब वो गेम देखता है साहब, वो बाहर से गेट से वो गेम उनका देखता रहता है और उसको वो गेम बहुत पसंद है, ऐसा वो ऑथर से बोलता है. और फिर वो बोलता है जब कोई भी ना हो अंदर, सब लोग चले गए हों, तो जो गेट कीपर है उस क्लब का, वो उसको अंदर जाकर स्विंग पर, जो झूला होता है वहाँ पर, उस पर बैठने की एक ही अलाउज हिम टू सिट ऑन द स्विंग. और उस दिन साहब एकदम स्ट्रेंज लग रहा है क्योंकि वो टेनिस शॉर्ट्स पहने हुए है और उसकी शर्ट पूरी डिस्कलर्ड मीन्स बहुत ही फेडेड और पुरानी एक शर्ट पहने हुए है और उसके जो शॉर्ट्स है वो भी पुराने हैं, पर उसके नीचे उसके पैरों में क्या है, टेनिस शूज़ हैं. ओके, नाउ ही इज़ वेयरिंग दिस टेनिस शूज़ और ऐसा लगता है कि वो टेनिस शूज़ किसी बच्चे ने, जो बहुत रिच बॉय था, उसने उसको पहनने से मना कर दिया. क्योंकि वो टेनिस शूज़ क्या हो रहा है उस टेनिस शूज़ के साथ, उसने उसको क्यों मना किया, क्योंकि उसमें एक छोटा सा होल हो गया, इसलिए उसने बोला मैं आप कभी नहीं पहनूंगा इसको, और उसने उसको डिस्कार्ड कर दिया, उसको निकाल दिए होंगे, फेंक दिए होंगे. तो वो टेनिस शूज़ अब साहब को मिल गए हैं और वो बहुत खुश है उस शूज़ के संग. उसने जल्दी से उनको पहन लिया है और उसमें एक होल है एक शू में, पर उसके लिए वो होल से कोई मतलब नहीं, उसको होल से उसको प्रॉब्लम, उसको अब वो खुश है कि पहली बार उसको एक अच्छे पेयर ऑफ शूज़ मिले हैं और उसके लिए तो एक ड्रीम कम ट्रू है. सो यू कैन सी द प्रॉब्लम्स द चिल्ड्रन आर फेसिंग. दे डोंट नो ओनली कि उन लोग पुअर है, उन दे हैव नॉट सीन द नाइस पार्ट ऑफ लाइफ एट ऑल. तो उनके लिए जो उनको मिल रहा है वही उनके लिए स्वर्ग जैसा है. वी ऑल आर वेरी लकी, ऑल ऑफ यू स्टूडेंट्स आर वेरी लकी टू सिट इन द बेस्ट ऑफ क्लासेस, टू हैव द बेस्ट ऑफ क्लोथ्स, टू हैव द बेस्ट ऑफ शूज़. तो हम सब लोग को भी, जब भी हम लोग कोई गरीब आदमी को देखे या इफ वी सी अ चाइल्ड हु डजंट हैव समथिंग, और हमारे पास वही चार पाँच जोड़ियाँ हैं शूज़ की और बहुत सारे टी शर्ट्स हैं, वी कैन एटलीस्ट गिव आउट वन ऑफ देम टू दीज children. Okay, so these children are so poor but they don't know, उनको पता ही नहीं है कि life में और भी चीज़ें हैं, like studying, like schools, उसमें क्या होता है, पढ़ने के बाद क्या होता है, what type of life they can lead, they don't have any idea only these children. So you can see this lesson, if you see, it is for children like of 12th standard. Why? Because they understand the problems a child faces when he doesn't go to school. If you don't go to school, if you don't study, and if you don't have rights to things like this, then what happens to children actually? And you are lucky, that's what I can say. Okay, now let's come to the end of the lesson. This morning Sahib is on his way to the milk booth. In his hand is a steel canister. I now work in a tea stall down the road, he says, pointing in the distance. I am paid 800 rupees and all my meals. Does he like the job? I ask. His face, I see, has lost the carefree look. The steel canister seems heavier than the plastic bag he would carry so lightly over his shoulder. The bag was his. The canister belongs to the man who owns the tea shop. Sahib is no longer his own master. So we come to the end of the lesson here. क्या कहता है साहब, क्या कहता है? अब अचानक से एक दिन वो देखती है, ऑथर क्या देखते हैं, वो देखते हैं कि साहब अब एक मिल्क बूथ की तरफ जा रहा है. अब उसको एक जॉब मिल चुकी है.
He's a small boy, he's a little boy, he has to go to school to study. But instead of that, he's got a job now. और वो दिखाता है author को, देखो वो हो रहा एक टी स्टॉल. वो टी स्टॉल है जो रोड के किनारे पे है. वो बोलता है वहाँ बस मैं वहाँ काम करता हूँ और एवरी मंथ मुझे 800 रुपीस मिलते हैं और 800 रुपीस के संग तीनों टाइम का जो खाना पीना है वो भी मुझे मिलता है. ऐसे वो दिखाता है, वो दिखाता है कि वो अब वो थोड़ा सा बड़ा हो चुका है और मैं वहाँ पर काम कर रहा हूँ. तो जो ऑथर है वो पूछती है क्या तुम्हें वो जॉब पसंद है, वो टी स्टॉल पे काम करना पसंद है. तो अचानक से वो देखती है उसका जो फेस था जब वो आराम से यहाँ वह घूमता रहता था स्ट्रीट्स पे गार्बेज डंप में कुछ कुछ ढूंढता रहता था, तब वो आराम से ही वॉज केयर फ्री ही वॉज नॉट हैविंग एनी बॉदर इन हिज लाइफ. ही डिडंट थिंक ऑफ एनीथिंग एट ऑल. पर अब जब उसको यहाँ पर काम करना पड़ता है तो उसको वो लगता है कि मुझे हिज फेस हैज़ लॉस्ट ऑल द कलर. एक्चुअली जब वो पहले एज अ चाइल्ड इनोसेंट था, आराम से था, मज़े में था, वो जो भी कुछ कर रहा था ही वॉज़ हैविंग अ गुड टाइम. बट अब उसको वहाँ टी शॉप पर तो क्या होगा, नेचुरली दैट मैन विल मेक हिम डू ऑल द वर्क. सारा टी शॉप में चाय बनाने से लेकर वेजल्स वॉश करना और पूरे दिन लोगों को सर्व करना, ये सारा काम और उसके संग संग डांट खाना, ये सारी चीज़ें भी उसको अब करनी पड़ेंगी. तो द ऑथर क्या बोलती है वहाँ पर, वो कहती है कि जब वो प्लास्टिक बैग, बड़ा सा प्लास्टिक बैग लेकर, एज यू कैन सी इन द पिक्चर, जब वो गार्बेज डंप्स में इधर उधर घूमता रहता तब वो एक्चुअली हैप्पी था. पर अब जब वो स्टील कैनिस्टर यू कैन सी द कैनिस्टर ओवर देयर, है ना, एक स्टील का एक डब्बा यू कैन सी, लाइक उस कैनिस्टर में वो दूध लेकर शायद जाता होगा वहाँ पर. तो वहाँ उस शॉप में उस कैनिस्टर, वो कैनिस्टर किसका है, नेचुरली वो टी शॉप ओनर का है. और टी शॉप ओनर क्या करेगा, उसको एक स्लेव की तरह काम करवाएगा, एक गुलाम की तरह उसको काम करवाएगा. अब साहब अपना फ्रीडम उसने खो चुका है. देखो आप लेसन का नाम लॉस्ट स्प्रिंग. स्प्रिंग क्या है, स्प्रिंग इज़ एक्चुअली द सीज़न ऑफ न्यू सीज़न. आफ्टर विंटर कम्स स्प्रिंग. स्प्रिंग सीजन में हर एक चीज़ में न्यू फ्लावर्स लगते हैं एंड द वर्ल्ड बिकम्स सो ब्यूटिफुल. इट कम्स अराउंड इन द मंथ ऑफ मार्च अप्रैल एंड ऑल दैट. यू हैव दिस ब्यूटी ऑफ द वर्ल्ड, वर्ल्ड कैन बी सीन एट दैट टाइम बिकॉज द फ्लावर्स ब्लूम एट दैट टाइम. मैनी फ्रूट्स आर देयर ऑन द ट्रीज. सो ऑल दीज थिंग्स यू कैन सी इन स्प्रिंग. बट इन बच्चों का क्या हो रहा है, देर स्प्रिंग्स आर लॉस्ट. वो कभी ब्लूम ही नहीं, उनके फ्लावर्स कभी ब्लूम ही नहीं हुए उनकी लाइफ में और उनकी चाइल्डहुड पूरी स्टोलन हो गई है. स्टोलन चाइल्डहुड मीन्स जो चाइल्डहुड में बच्चे को जो उसको राइट्स हैं वो सारे राइट्स उनको मिले ही नहीं हैं एंड दे आर फोर्स टू वर्क इन शॉप्स लाइक स्लेव्स, लाइक गुलाम की तरह उनको शॉप्स में वर्क करना चाहिए. ये सब देखते हुए इंडियन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया व्हाट इट डिड एंड ऑल ओवर द वर्ल्ड इट इज़ वी हैड अ लॉ हैज़ बीन पास्ड दैट यू कैन नॉट मेक चिल्ड्रन यंगर देन 14 और 15 ईयर्स टू वर्क इन एनी ऑफिस और एनी शॉप और एनी स्टॉल्स. यू कांट मेक चिल्ड्रन, इट्स अ क्रिमिनल ऑफेंस नाउ. और चिल्ड्रन के लिए स्कूल्स खुल गई हैं, स्कूल खुल गई है और स्कूल में बहुत सारे पेरेंट्स क्या करते हैं, वो नहीं चाहते कि बच्चे स्कूल जाएं क्योंकि वो चाहते हैं कि बच्चे उनको अपनी फील्ड्स में या कहीं ना कहीं हेल्प करें और वो उनको उसके लिए ले जाते हैं. पर अब क्या हुआ है, स्कूल्स में बच्चों को लाने के लिए एक मिड डे मील्स प्रोवाइड कर दी गई है. मिड डे मील्स की मतलब क्या है कि वो लोग को पढ़ाने के साथ साथ खाना भी मिलेगा. जब पेरेंट्स को पता चला कि उनको बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ खाना भी मिलेगा, सो दे वर नाउ Ready for sending their children to school. उनको पता चल गया एक बच्चा भी उस एक protective environment में वहाँ पर रह सकेगा for quite some time और उसके साथ साथ उसको खाना भी मिल जाएगा. So this both things are important to children like Saheb. And साहेब को तो ये सब कुछ मिला नहीं, बट ओके एटलीस्ट अदर्स आर एबल टू गेट इट. ओके थैंक यू वंस अगेन एंड आई विल कम बैक फॉर द नेक्स्ट सेशन.